अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साकिब टेक्नोलॉजी में आपको अगेन वेलकम कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको तमाम वीडियोस बहुत ज़बरदस्त लगी होंगी। आज की वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं प्रोजेक्टर HID लाइट्स के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान भर में प्रोजेक्टर HID लाइट्स आ चुकी हैं। जिस तरह के पुरानी लाइट्स के हवाले से अगर बात की जाए तो नॉर्मली लाइट होती थी, एक बल्ब जो है येलो कलर का बल्ब होता था। इसके बाद हमारे यहाँ आई LED लाइट का रवाज। LED लाइट्स बहुत सारी लोगों ने लगवाई, लेकिन वो भी फेल हो गई क्योंकि वो बहुत जल्दी जो है ख़राब हो जाती थी। उसके बारे में अगर मज़ीद फीचर्स अगर जाने जाए तो LED लाइट्स के हवाले से बात की जाए तो वो एक ज़बरदस्त लाइट थी, लेकिन बहुत जल्द ख़राब होने की वजह से वो रिजेक्ट हो गई। बहुत सारे लोग उसके जिन जिन दोस्तों ने एक बार ख़रीदा है, एक बार ली है LED लाइट्स, वो दोबारा उन्होंने आज तक नहीं ली। लेकिन अब जो है प्रोजेक्टर लाइट के बारे में अगर आपको बताएं, HID लाइट्स के बारे में, ये हाई डेफिनेशन लाइट्स है। इसकी अगर पावर के बारे में बात की जाए तो 1 किलोमीटर दूरी तक इसकी लाइट जाती है। जी हाँ, 1 किलोमीटर दूरी तक ये लाइट्स अपनी पहुंचाती है। रात के अंधेरे को रोशन बनाती है, रात के अंधेरे को बना देती है दिन का उजाला। बहुत जबरदस्त LED लाइट है, ये HID लाइट्स है, प्रोजेक्टर HID लाइट्स है। पाकिस्तान भर में प्रोजेक्टर HID लाइट्स जो हैं ज़्यादातर कारों में अवेलेबल होती हैं। जितनी भी XLI हैं, GLI हैं, यहाँ पर जितनी भी होंडा VTI है, यहाँ पर तमाम की तमाम जो है बिल्टन जो है HID प्रोजेक्टर लाइट्स मौजूद होती हैं। लेकिन कुछ में जो नए मॉडल्स हैं उसमें बिल्टन है, लेकिन जो पुराने मॉडल्स हैं उनमें बिल्टन नहीं है। लेकिन फिर भी आप लगवा सकते हैं। किसी भी कार के हवाले से अगर बात की जाए, मेहरान कार है, सुजुकी है, या फिर आपकी हाई रूफ है, मिसाल के तौर पर कैरी डब्बा है, तो आप वहां पर भी इसे लगवा सकते हैं। लेकिन आज की बेहतरीन ऑफर के साथ आपको बताते चलें, आप मोटरसाइकिल पर लगवा सकते हैं। डबल रिले वाली HID लाइट्स के बारे में भी बात की जा रही है और सिंगल रिले वाली HID लाइट्स के बारे में भी। लेकिन इसकी कीमत के हवाले से बात की जाए तो दोनों की कीमतें यकसा हैं। 1000 रुपये में आपको मिल रही है पूरे पाकिस्तान में। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपये में आप खरीद सकते हैं पूरे पाकिस्तान में, फ्री होम डिलीवरी के साथ। इसकी होम डिलीवरी चार्जेस वैसे आमतौर पर नॉर्मली तौर पर जितनी भी ब्रांड की अशिया होती हैं, होम डिलीवरी चार्जेस होते हैं 200-250 रुपए, लेकिन इसकी वो भी आपको फ्री मिल रही है। फ्री मिलेगी होम डिलीवरी चार्जेस, पूरे पाकिस्तान में आपको मिल रही है फ्री होम डिलीवरी। जी हाँ, फ्री होम डिलीवरी, चाहे आपका गांव है, देहात है। लेकिन अगर गांव है, फर्ज कीजिए आपका गांव है, तो वहाँ 8 से 9 दिन या फिर 15 दिन तक ये आपको मुहैया की जाएगी, क्योंकि गांव में हमेशा आपको मालूम है कि हर चीज़ जो है ताख़ीर से पहुंचती है। लेकिन अगर आपका शहर में घर है, कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, रावलपिंडी है, सक्कर है, मुल्तान है, जहाँ कहीं भी है, तो अगर आपका सिटीज़ में है तो आपको 3 दिन से 4 दिन तक डिलीवरी टाइमिंग होती है। आपको 3 दिन 4 दिन लगेंगे आपके घर तक ये सहूलत जो है, ये LED HID लाइट्स जो है आपको मुहैया की जाएगी। प्रोजेक्टर लाइट के बारे में अगर बात की जाए तो इसकी आप देख सकते हैं वीडियोस, बहुत सारी वीडियोस देख सकते हैं। इसकी हैवी ड्यूटी लाइट्स है। इसकी कुछ लाइट्स होती है 55 वाट की, कुछ होती हैं 60 वाट की, कुछ होती हैं 100 वाट की, कुछ होती हैं 200 वाट की। लेकिन हम आपको जो दे रहे हैं ये 55 वाट दे रहे हैं। 55 वाट के बारे में आप सर्च कीजिए, आप प्रोजेक्टर HID 55 वाट मोटरसाइकिल लाइट्स आप सर्च कीजिए, गूगल पर लिखकर सर्च कीजिए या फिर यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। आपके सामने डिटेल्स आ जाएगी, तमाम तर डिटेल्स आ जाएगी। इसकी स्पेसिफिकेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह जान सकते हैं। आपकी तमाम जितने भी इसमें जितने भी फीचर्स हैं आप मदरिया बदरिया लिख कर जो है आप देख कर रीड करके जो है वहाँ पर देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो से रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी बहुत ज़बरदस्त लगी होगी। जिन जिन दोस्तों को इसके बारे में मालूमात चाहिए या इन्हें ख़रीदने का तरीक़ाकार किस तरह से आपको ये मालूम नहीं होगा, आपने जस्ट डिस्क्रिप्शन में एक तो मैंने दिया हुआ है इसकी तमाम डिटेल्स, उसके नीचे एक लिंक होगा, लिंक को प्रेस कीजिएगा, आपके सामने एक राब्ता नंबर आएगा, राब्ता नंबर पर कॉल कीजिएगा, अपना एड्रेस वेरिफिकेशन करवाइएगा, होम डिलीवरी के लिए बुकिंग करवाइएगा। एक्सीडेंट से बचने के लिए सबसे आसान तरीकाकार यही है, क्योंकि रात के अंधेरे में आपके सामने कोई भी गाड़ी आती है, फ्रंट से गाड़ी आ रही है, लेकिन उसकी लाइट्स हद से ज्यादा हैं, फुल लाइट्स हैं, उसकी हैवी लाइट्स हैं, आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि आपकी लाइट्स डिम है। अगर आपकी लाइट्स बिल्कुल ठीक है तो आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। और एक्सीडेंट के हवाले से अगर बात की जाए तो उससे बचा जा सकता है। लाइट्स अगर ठीक हो तो आपका एक्सीडेंट अल्लाह ना करे कि उससे बचा जा सकता है, क्योंकि रोड्स पर काली रात होती है, बहुत सारी जगहों पर जो है काला अंधेरा होता है। ज़्यादातर सिटीज़ में जो है वहाँ पर स्ट्रीट लाइट्स होती हैं, जिसकी वजह से आप सफ़र आसानी से कर लेते हैं। लेकिन गाँव देहात में रात के अंधेरे में आपको सफ़र करना हद से ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है।
क्योंकि दूर दूर तक कुछ नहीं दिखाई देता। अचानक कोई चीज़ सामने आ भी जाती है तो वो एक्सीडेंट का सबब बन सकती है, चाहे वो कोई भी जानवर हो, क्योंकि रात के अंधेरे में हमेशा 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 गांव देहातों में हमेशा हमेशा कोई ना कोई जानवर ही गाड़ी के आगे आता है और नीचे कुचला जाता है। लेकिन अगर आपके पास बाइक है तो आपके आगे आ गया तो आपका एक्सीडेंट हद से ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि बाइक नीचे कुचलती नहीं है, बाइक खुद कुचली जाती है। बाइक पे सवार जो भी आदमी होता है वो एक्सीडेंट का सबब, एक्सीडेंट का शिकार हो जाता है। तो इस हवाले से, इस लाइट्स के हवाले से अगर बात की जाए तो ये लाइट्स हद से ज़्यादा आप लोगों के लिए मुफीद है। इंशाअल्लाह ताला इसका इस्तेमाल आप कीजिएगा, आपकी तमाम तर मुश्किलात, तमाम तर एक्सीडेंट के हवाले से जो ख़तरात थे वो सब के सब हल हो जाएंगे। उम्मीद करते हैं कि अगेन वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगने पर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा मेरी हौसला अफजाई के लिए। अल्लाह हाफिज़। साकिब टेक्नोलॉजी।